सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी बहुत तेज़ी से फैलते हैं। नाक का बंद होना, गले की खराश, मुसलसल छींकें और जिस्मानी कमज़ोरी। ये तमाम अलामत रोज़मर्रा कामों को बेहद मुतासर करती हैं। ऐसे मौसम में जिस्म को गर्म रखना, मुनासिब पानी पीना और एहतियाती तदाबीर अपनाना बहुत ज़रूरी है। एक सादा और महफूज घरेलू तरीका ये है: 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच अदरक, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच नींबू मिलाकर दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। ये गले को आराम पहुंचाता है और मौसमी तब्दीली में अमूमी राहत में मदद देता है। अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में छोटी छोटी एहतियातें शामिल करें ताकि मौसम का असर कम से कम हो। और सेहत तंदुरुस्ती से मुतल्लिक मालूमाती रहनुमाई के लिए अजीम दवाखाना हमेशा आपके साथ है। मज़ीद रहनुमाई चाहिए तो हमारे नंबर बायो में मौजूद है। अभी कॉल करें, बेहतर रहनुमाई लें।